अभी मेरी बेटी को फर्स्ट टाइम खांसी हुई है और वो 3 मंथ्स की है, तो मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ होम रेमेडी। होम रेमेडी के लिए मैंने 10 लहसुन की कलियाँ ले ली थी, उसको अच्छे से छील लिया था और फिर जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो उसको यहाँ पे रख दिया। अब एक धागा लिया मैंने, आप चाहो तो थोड़ा मोटा धागा भी ले सकते हो, पतला भी ले सकते हो। उसके बाद में जो सुई होती है, सुई के अंदर आपको ये सारी की सारी लहसुन की कलियों को पिरोना है। पहले आप सुई के अंदर धागा डाल लो और उसके बाद में एक-एक करके जितनी भी लहसुन की कलियाँ हैं, उसको आप इस तरह से पिरोओ कि एक माला बन जाए लहसुन की। अब हमें एक-एक करके नीडल की सहायता से सारे जो लहसुन है उसको एक माला के अंदर पिरो लेना है और जो ये होम रेमेडी है ये अमायरा के केस में तो बहुत ही इफ़ेक्टिव साबित हुई। मैंने फर्स्ट टाइम ही ट्राई किया है क्योंकि अमायरा अभी 3 मंथ्स की है तो मुझे ऐसा लगा कि पता नहीं, मुझे डाउट था एक्चुअली कि वर्क करेगी या नहीं करेगी। लेकिन जैसे ही मैंने जो ये माला है ये बनने के बाद में अमायरा को गले में इस तरीके से पहनाई कि उसका जो हाथ है वो मुँह में ना जाए या माला भी मुँह में नहीं जाए। तो जो जैसे ही मैंने इसको पहनाया उसके बाद में क्या हुआ कि तुरंत मुझे इफ़ेक्ट दिखा। विदिन 1 आवर इसकी खाँसी बहुत ही ज़्यादा कम हो गई थी। अदरवाइज़ उससे पहले ये बहुत ज़्यादा खाँस रही थी। मेरा तो कंप्लीट ब्रेस्ट फीडिंग पे है और ऐसा कहा जाता है कि अगर आपका बेबी फ़ॉर्मूला मिल्क पे है तो खाँसी के टाइम पे आप उसे ब्रेस्ट फीड ही कराओ। हाँ मेरा बाबू। हाँ चिक्कू चिक्कू आ गई। हाँ थोड़ी सी खांसी आ गई। हाँ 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 क्या करे। अब 4 मंथ्स के हो गए। 4 मंथ्स के हो गए। 4 मंथ्स के हो गए आप। हाँ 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 एक्यूप्रेशर चलोगे मेरे साथ। हाँ जाओगे। हाँ हाँ अंकल को बोल देंगे खांसी के पॉइंट कर दो, खांसी का पॉइंट कर दो, गुड्डा का खांसी का पॉइंट कर दो। हाँ थोड़ा सा तो बुआ